बेसन का सीरा बनाने के लिए हमें बेसन, देसी घी, छुहारे और बादाम लेने हैं। अब मैंने चार जनों के लिए दूध लिया है। उसमें 1 कड़छी देसी घी के डालेंगे, इसे गर्म होने देंगे। ये हमने सारे अपने काजू, अपने बादाम और छुहारे जो है काट लिए हैं। आप चाहें तो बादामों को कूट भी सकते हैं। हमने इसमें 3 चम्मच बेसन के डाले हैं। उसे अच्छे से भूनेंगे थोड़ा लाल होने पर, जब तक ये लाल ना हो जाए। फिर हम इसमें अपने छुहारे और बादाम डाल देंगे। थोड़ा सा इन्हें भी भून लेंगे। दूध को हमने बॉईल कर लिया है, अब इसमें डाल देंगे। ये हमने 4 जनों के लिए दूध लिया है, 4 कप दूध। इसे मिलाना है। अब इसमें हम चीनी डालेंगे। चीनी अपने स्वाद के अनुसार ही डालना। मैंने इसमें 8 चम्मच डाले हैं। आपको जैसे भी डालना है, मीठा जितना आपको चाहिए उतना आप डाल सकते हैं। वैसे हमें एक उबाली आने तक जो है गरम करना है। इस सर्दी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा ड्रिंक है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। सर्दियों में ये जुकाम होना तो एक आम बात है। इसे पीने से हमारी जो है सर्दी खांसी जो है चली जाती है। तो हमारा ड्रिंक बनकर तैयार हो गया है। इसे सर्व करेंगे। ऊपर से हम इसे बादाम डाल देंगे।